बाबली ऊपर हां उन्हें बनाते अमन 3-4 यार बनावत ना ये बुझी करते परेशान है वो तो सर्वना सिस्टम वगैरह लागू तो ना तो ये वाला थी यार ये नहीं आती है वो नंबर नहीं पुष्पा कबूतर देख पुष्पा ये खराब हो जी सारे पटक के नहीं पता ना ये भाई सेव तरह समय खबर में ऑर्डर को तो मुझे है ये तो को कौन के भाई साहब कबूतर के चक्कर में आए वो भयो वाले पर जाए कबूतर वो आए मैंने भी पता नहीं कहां है आए कबूतर वो कबूतर आए कितना करे ये लगा लो कार है सफेद पे पहले कहीं हो वो लगा नहीं वो ढंग है ऊंच वाली लाल तुम बाबा और उठाने की वीडियो है ना मैं का बना रहा हूं शेयर नहीं बना इसके अंदर ये ताको बाजी वो तो आए जो कौन सा लाल का सफेद आन करना लेके आएगा ले का बरा तो तुम चटकना कर देता हूं तो दिखाने वाला कौन तो वाले ले का हूं सफेद तो नहीं तो 5-4 आएगा नोट करके वो तब ही जाएगा हमारे नहीं तो बंद ही नहीं करता तो ऊंचे हो जाना कोई ते मैं कह रहा कबूतर ते मोका वाला कन दे वाला उड़ रहे हैं मैं बाद आएगा पहले मेरे कबूतर पकड़ के ये कितना तो यार बाहर नहीं यार मुर्गली बैठ बैठ के चले गए और काम करने गए मैं सोच रहा देखो चलना जाओ मैं थोड़ा ज्यादा सा पर पीछे लगाने वाला है नहीं लाल को तो दोनों से अंडा कर देगी काटना घोंसला बना के दे से अपना धर के दियो ये भाई जोड़ी भारी हां तो जेगा जोड़ा अंडा कर दो ऊपर से कर देंगे ना घोंसला बना के जोड़ी कर देंगे अपने कर दो अंडा कर दीजिए ना कौन है दूसरे नंबर को ऊपर अरे वीडियो बनाया ब्लॉग मंत्र ब्लॉग चालू है युवा ब्लॉग नहीं